असल वरहत ला वरकू बहुत अफसोसनाक खबर है हमारे ज़िले स्वाद के अमीर आजिबन साहब कुछ देर कबल अल्लाह को प्यारे हो गए अल्लाह पाक और की मफ़रत फरमाए बड़ी कुर्बानियाँ थी अल्लाह पाक उनकी कुर्बानियों को कबूल फ़रमाए बाद नमाज असर उनका नमाज जनाजा होगा मक्की मस्जिद में आप तमाम दोस्तों से दुआओं की दरख्वास्त है कि आज साहब के लिए शादाब के लिए कुछ पढ़ कर हदिया कर देना यह मुसलमान का मुसलमान के ऊपर हक़ है कि वो सलाम करे सलाम का जवाब देना ठीक आए अल्हम्दुलिल्लाह का उसका जवाब देना इसी तरीके से जो इस दुनिया से चले जाए उसको अपनी दुआओं में याद रखना अल्लाह उसकी मफ़रत फरमा दे या कुछ आयागें पढ़ ली या कुछ जिक्र कर लिया उसके साल सवाब के लिए हदिया कर दिया मरहूम का नाम लेकर अल्ला फ़ना को इसका फरमा उस तक अल्लाह पाक इसके आचर को पहुंचा देते हैं तो आज बख्मी साहब हमारे दरमियान में नहीं अल्लाह रहेज़त उन्हें जन्नत में आला मकाम अता फरमाए उनकी करवट करवट मफ़रत फरमाए आ तमाम अहबाब से दुआओं की दरख्वास्त